हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। ये देखो मैं जी कहाँ आई हूँ। आज मैं अपनी मासी के घर पे आई हूँ। वहाँ पे देखो तो क्यूट क्यूट पैरोट्स हैं। मैं तो देख के बहुत ही खुश हो चुकी हूँ इसको। dhvija भी इसको देख के बहुत ही खुश हो चुकी है। उसको तो उसको ही देखती रहती है, दोनों पैरोट्स को ही। वहाँ से हिलती ही नहीं है ना। अब तो उसको तो बहुत ही मज़ा आया है पैरोट को देखने के लिए। ये देखो कितनी खुश हो चुकी है। dhvija तो पूरे दिन पैरट्स को ही देख के खेलती थी उनके साथ। उनको तो बहुत ही मज़ा आ रहा था क्योंकि उसने तो फर्स्ट टाइम ऐसे पैरट्स देखे थे। वो तो यही सोच रही थी कि कितने क्यूट क्यूट है ये पैरट्स। आपको कैसे लगे पैरट्स, कमेंट में ज़रूर बताना। dhvija को तो पैरट्स बहुत पसंद आए हैं। आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलना मत। ओके, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।